हेलो फ्रेंड्स, आज हम बताने जा रहे हैं खांसी का अचूक नुस्खा। जिसके लिए कि हमने लिया है दालचीनी पाउडर, शहद, तुलसी। ये तुलसी के पत्ते हैं। ये तुलसी के बीज बहुत इफ़ेक्टिव होते हैं खांसी के लिए। ये तुलसी के बीज और 1 चम्मच सौंफ, 1 चम्मच अजवाइन, 4-5 दाने काली मिर्च के और 1 मिश्री का टुकड़ा। इसकी जगह पर आप शहद भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम इसका बनाएंगे। 1 गिलास पानी डालकर हम इसमें तुलसी के बीज, तुलसी के पत्ते, तुलसी के बीज सबसे ज़्यादा इफेक्टिव होते हैं खांसी के लिए। जल्द से जल्द ये आराम करते हैं। सौंफ 1 चम्मच, अजवाइन 3-4 दाने काली मिर्च के और 1 मिश्री का दाना। मिश्री हमने धागे वाली ली है। और हम अब जितनी देर ये उबलता है उतनी देर हम बताते हैं। हमने लिया दालचीनी पाउडर आधा चम्मच, शहद 1 चम्मच, अब इसको अच्छे से मिक्स करना है। शहद कम लगे तो और भी डाल सकते हैं। देखिए, ऐसे मिक्स करके इसको धीरे धीरे से खाना है। इसको खाने से खांसी को बहुत जल्द आराम आता है। इसको खाने के बाद आप जो ये बना है सौंफ, अजवाइन, काली मिर्च, तुलसी और तुलसी के बीज का काढ़ा, अब इसको पीना है। इसमें आप शहद भी मिला सकते हैं, धागे वाली मिश्री भी मिला सकते हैं। और यदि आपने मीठा नहीं मिलाना तो मत मिलाइए, वैसे भी पी सकते हैं इसको हम आधा गिलास होने तक उबालेंगे। अब हमारा सौंफ, अजवाइन, तुलसी के बीज, तुलसी और काली मिर्च का काढ़ा बनकर तैयार हो चुका है। जिसमें हमने धागे वाली मिश्री डाली थी। आप इसमें शहद भी डाल सकते हैं। अब हम गैस को बंद करते हैं क्योंकि ये काढ़ा बन चुका है। अब हम इसको छन्नी की मदद से इसको फिर से इस मटेरियल को दूसरी बार भी उबालकर पिया जा सकता है। आप पहले शहद और दालचीनी का पाउडर मिक्स करके इसको धीरे धीरे से खाइए। फिर उसके बाद आप इस काढ़े को पीजिए, जिससे कि आपकी खांसी जल्दी से जल्दी आराम मिलेगा। यदि आपको ज़्यादा खांसी है तो आप दिन में 2 बार इसको पी सकते हैं, सुबह और शाम। यदि आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।